हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो अभी मैं एक फ़ैन लाने के लिए जा रहा हूँ। मैंने ऑर्डर किया था 7-8 दिन पहले। तो भैया ने लेके आया, फ़ोन किया कि लाने के लिए नीचे जाने के लिए फ़ोन किया। अभी जा रहा हूँ। कैसा होगा फ़ैन पता नहीं यार। गाइस, भैया ने तो मुझे कॉल किया लेकिन अभी तक नहीं आया। क्या हुआ पता नहीं, इतना लेट क्यों कर रहा है भैया। वीडियो और কোনো प्रॉब्लम নাই তো না বন্ধু হঠাৎ আগে তো তোমার টাইম লাগে তাই না। আমি দাম একটু কম দিকে দিলাম, রেটিং তো ভালো আছে, তোর কালার দিকে লাগে তারে চেক করি তো একটা অর্ডার আইলো তো তাও টাকা টাইলো চেক করি তো হাতে সাইডটা হলো না, ওই সাইডটা রবার্ট একটা লাগাইলাস মনে হয়, রবার্ট একটা এটা বলতে গেলে। হ্যালো হ্যালো, আমি SMS নাম্বার দিয়ে লাগছে 850 টাকা দিই, 850 না 900 ওরম কিতা জেলা ঢুকে অন্য ভিতরে ঠেলামারি ঢুকে থাকে, পাখি ঢুকে দিই। রুম একদম ছোটো, একটা খালি बिछना जगह होगा, একটা टेबल जगह होगा। तो गाइस, मैं फ़ैन लेके जा रहा हूँ घर। अभी जाके देखते घर जाके चला के कितना स्पीड है फ़ैन में। ऐसे तो फ़ैन में लिखा था कि 850 RPM। चला के देखते कितना स्पीड है। और ये ओपन बॉक्स डिलीवरी था, इसीलिए भैया ने खोल के मतलब फ़ोटो वगैरह क्या जो करना पड़ता है करके दिया, इसीलिए बॉक्स ओपन है।